बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक ठाक हैं। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त वाइट चिकन कौरमे की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, कम मसालों में और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। जिसे हम दावतों में बना सकते हैं या फिर कोई मेहमान आए, कोई भी आए, कोई इवेंट हो, कुछ भी हो, तो ये वाइट कौरमा चिकन बना के बहुत सबको हैरान करते हैं, क्योंकि बहुत ही आसान बनता है। तो इसकी हम कर लेते हैं पहले तैयारी। तो यहाँ पे मैंने लिया आधा किलो गोश्त चिकन, और जिसको धो के साफ़ सुथरा करके मैंने इसको पानी सारा निचोड़ के इसे एक साइड पे रख दिया। आधे घंटे के लिए रख दिया तो सारा पानी निचड़ गया। अब हम लेंगे यहाँ पे 1 कप दही बहुत भर के, और उसके साथ ही हम डाल देंगे 1 चम्मच काली मिर्च कुटी हुई, और हस्बे ज़रूरत डालेंगे हम यहाँ पे अपना नमक। और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि हमने इसको मिक्स करने के बाद कम से कम आधा घंटा लाजमी रखना है, और ज़्यादा से ज़्यादा रखें तो 1 घंटा है। कम से कम आप आधा घंटा लाजमी रखें, ताकि हमारे सारे मसाले गोश्त में शामिल हो जाएं। और इसे अच्छे से मिक्स करके कवर करके हम साइड पे कर देते हैं। और फिर इसके बाद हम बना लेते हैं इसकी, और मसाला बनाते हैं। कवर करके हम साइड पे कर देते हैं। और अब हम लेंगे यहाँ पे 10-12 बादाम है, और 6-8-10 हैं हमारे पास काजू, जिनको हम पेस्ट बना के ग्राइंड करके पेस्ट बना लेंगे। और क्योंकि ये भी इसके अंदर जाएगा, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है इसका, और ग्रेवी बनाने में बहुत ज़्यादा काम आता है ये हमारे। तो इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं और पानी डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। और अब हम लेंगे एक पैन, जिसके अंदर हम डालेंगे कुकिंग ऑयल, क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा कुकिंग ऑयल डालता है, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ग्रेवी के अंदर बहुत ही अच्छा लगता है। जैसे कुकिंग ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा, फिर हम इसके अंदर डाल देंगे कुछ मसाले, खड़े मसाले हैं, जिसके अंदर मैंने लिए हैं तेज़पत्ता, और सब्ज़ इलायची ली है 2 से 3, और आधे चम्मच लिए मैंने काली मिर्च, और 4-5 लिए हैं मैंने लौंग। और इसके साथ एक बड़ी इलायची लेकर मैंने इसके अंदर ऑयल के अंदर कड़कड़ा लिया है। और 2 बड़े साइज़ की मैंने ली थी प्याज, उनको बारीक चॉप किया था, और इसको भी हम फ्राई करेंगे। इतना फ्राई करेंगे कि ये सॉफ़्ट हो जाए, क्योंकि हमने कोई कलर नहीं देना, कलर देंगे तो हमारी ग्रेवी का कलर ख़राब हो जाएगा। तो हमने बस सॉफ़्ट करना है। और साथ ही हम डाल देंगे 1 चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट, और उसको वो लेंगे। और 6-7 मैंने हरी मिर्च ली थी, उसको स्लाइस में काट के इन दोनों चीज़ों को हम 2 मिनट तक फ्राई करेंगे, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त हमारा टेस्ट आता है इससे। हमने कोई कलर नहीं देना, कोई मतलब कि ज़्यादा भुनाई नहीं करनी, बस 2 से 3 मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे। जैसे कच्चापन दूर हो जाएगा, फिर हम इसके अंदर डाल देंगे चिकन लगा हुआ मसाला लगा हुआ चिकन। तो यहाँ पे हमने डाल दिया चिकन, जो पहले से मसाला लगा के रखा हुआ था। और अब हम करेंगे इसे अच्छे से मिक्स। और फिर इसके अंदर 1 चम्मच कुटा हुआ ज़ीरा डालेंगे, इसकी खुशबू बहुत ज़बरदस्त आती है, वो अब हम डालेंगे इसके अंदर। और इसे करेंगे फ्राई, और तेज़ आग कर देंगे। यहाँ पे हमने हल्की आंच नहीं करनी, फुल तेज़ आग करनी है, क्योंकि हमारे चिकन को 1 घंटे से मसाला लगा हुआ था, और दही में मिक्स हुआ हुआ था, क्योंकि दही में लगा हुआ चिकन वैसे ही बहुत जल्दी गल के तैयार हो जाता है। तेज़ आग करेंगे, और क्योंकि यहाँ पे दही भी अपना पानी छोड़ेगा और चिकन भी, दोनों चीज़ें पानी छोड़ेंगी, और इसमें बहुत अच्छे से चिकन गल के तैयार हो जाएगा। देख सकते हैं काफ़ी सारे इसमें दही ने पानी छोड़ दिया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे इसके अंदर जो बादाम पीस के रखे थे हमने, और काजू, दोनों का पेस्ट डाल देंगे, क्योंकि काफ़ी हद तक हमारा पानी खुश्क हो गया। आप देख सकते हैं ग्रेवी काफ़ी खुश्क हो गई, और ऑयल जो है ना सेपरेट हो गया हमारा। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया था पेस्ट, वो मैंने क्लिप लेना भूल गई, तो अब मैंने एंड में बस ज़रा सा जो बचा था वो डाल दिया, और अच्छे से मिक्स करेंगे, इसकी भुनाई करेंगे। और उसके बाद डाल देंगे 1/2 कप हम यहाँ पे फ्रेश क्रीम डालेंगे। और खाना हम थोड़ा सा बच्चों की फरमाइश पे बनाएं, तो बच्चे भी खुश, हम भी खुश हो जाते हैं, क्योंकि वो खाना अच्छे से खा लेते हैं। बनाना तो होता है हमें खाना, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाएं तो सभी ही खुश होकर खाते हैं खाना। तो आज बन रहा है सुमैया की पसंद से, क्योंकि उसने कहा चिकन तो बना रहे, तो आप क्यों ना वाइट कौरमा बना दें। मैंने कहा चलो ठीक है, चीज़ें घर में मौजूद थी, क्योंकि बहुत कम मसालों में, हाँ आपने देखा है बनाया है हमने, और बहुत जल्दी बन के तैयार हुआ है। और अब हमने डाल दिया क्रीम, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, तेज़ आग पे करेंगे। और साथ में हम डाल देंगे इसके अंदर 1 कप पानी। और पानी डालने के बाद हम इसके अंदर पहले हम डालेंगे इसके अंदर 1 मुट्ठी कसूरी मेथी, जिसकी खुशबू इसके बगैर, वाइट कौरमे के बगैर तो अधूरी है। कसूरी मेथी की बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे 1 कप पानी, वही पानी डालेंगे जो हमने लिया था, मतलब कि क्रीम वाला था ना, उसी को बस मिला के अच्छे से डाल देंगे। और अब हम एक जोश आने के बाद इसको कर देंगे बिल्कुल स्लो आग कर देंगे, ताकि इसी के दम पे हमारा बहुत अच्छे से कुक हो जाए।
और यहाँ पे हमारी माशाल्लाह वाइट कौरमा तैयार हो गया और उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी आज की रेसिपी। और इसके ऊपर अब हम डाल देंगे लेमन के स्लाइस कटे हुए। तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें और मुझे दें इजाज़त और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।